हेलो गाइस, ये सिप्ला का बहुत अच्छा सिरप है। इसका नाम है लेवोलिन प्लस। ये सर्दी, खांसी, जुकाम, बलगम वाली खांसी, नाक बहने में और आपको खुजली हो रही हो, आंखों से पानी निकल रहा हो, बहुत ज़बरदस्त खांसी जुकाम हो गया हो, तो आप बच्चों में, बड़ों में दे सकते हैं। बहुत अच्छा सिरप है, लेकिन कोई भी डोज देने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिए। थैंक यू। पसंद आया तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद।